फ्रेंड, कीर्ति एस किचन में आपका स्वागत है। आज मैं आपको बहुत यूनिक और टेस्टी रेसिपी शेयर करूंगी जिसका नाम है ब्रेड करंजी। करंजी बनाने के लिए मैंने 500 ग्राम आलू लिया है। इसमें मीठी नीम, आमचूर पाउडर, कुटा हुआ जीरा, धनिया पाउडर, कटी मिर्च, स्वाद अनुसार नमक, हल्दी पाउडर, लाल मिर्च पाउडर, गरम मसाला, हरा धनिया की चटनी डालेंगे और इसे अच्छी तरह से मैश कर लेंगे। स्टफिंग तैयार हो गई है। अब हम इसे ब्रेड में भरेंगे। ब्रेड को हम इस तरह से बेल लेंगे। इसमें हम स्टफिंग लगाएंगे। स्टफिंग लग गई है। ब्रेड क्रंची बनकर तैयार हो गई है। बेसन से बैटर तैयार करेंगे। मैंने आधा बाउल बेसन लिया है, आधा बाउल चावल का आटा, बेकिंग पाउडर 2 पिंच, स्वाद अनुसार नमक, हल्दी, लाल मिर्च पिसी हुई। इसका हम पेस्ट बना लेंगे। आधा चम्मच अजवाइन लिया है, इसका हम पेस्ट बना लेंगे। बैटर को हम गाढ़ा तैयार करेंगे जिसमें हम करंची को डिप कर। बैटर हमारा तैयार है। इस तरह से बनाएंगे कि करंची पे अच्छी तरह से लिपट जाए। पेस्ट हमारा ना ज़्यादा गाढ़ा होना चाहिए ना पतला। गरम कर लिया है। अब हम इसे बेसन में करंची को डिप करेंगे। इसे हम धीमी आंच में फ्राई करेंगे। इसे हम पलटेंगे, गोल्डन ब्राउन होते तक करेंगे। देख सकते हैं ये कितने अच्छे तरीके से फ्राई हो रहे हैं। ब्रेड करंजी तैयार हो गए हैं। हमने इसे करी पत्ता के साथ सजाया है। आप इसे टमाटो सॉस के साथ सर्व कर सकते हैं। देखिए कितने अच्छे बने हैं। किसी भी प्रकार की चटनी के साथ इसे खा सकते हैं। आपको मेरी रेसिपी पसंद आई है तो लाइक कीजिए, शेयर कीजिए, सब्सक्राइब कीजिए, कमेंट कीजिए। थैंक यू।